क्या लेंगे? सुनो बताओ क्या लेना है हमने। इधर देखो ना, इधर देखो ना। हेलो हेलो। हाँ चलो। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ बहुत ही अच्छी कीमतों में मिल जाएगा। फाइनेंस करवाना तो फाइनेंस भी आप करा सकते हैं, जो भी है आपको इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित कुछ भी आप ले सकते हो। बहुत ही अच्छे है उसमें, और हर कंपनी में मिल जाएगा आपको, और जिस तरह से भी लेना है। तो ये देखिए दिवाली में बहुत अच्छे अच्छे ऑफ़र निकलते हैं, तो वही लेने गए हम भी। देखते हैं, वैसे तो हमें माइक्रोवेव लेना है, देखते हैं फाइनेंस होता है या नहीं होता। फाइनेंस करवाना, हमने फाइनेंस करवा के ही लेंगे। तो ये देखिए बेटा तो वैसे ही बहुत खुश हो रहा है, देख देख के उसे भी वो इन चीज़ों में जैसे चीज़ें खरीदने तो उसे बहुत मज़ा आता है। ये देखो उसका भी बिल्कुल अच्छा हो रहा है वो मोड़ देखने में। ये देखो, और वहाँ बढ़िया बढ़िया वॉशिंग मशीन, जो आपको लेना है आप ये सब इसमें से ले सकते। मम्मा ये भी तो माइक्रोवेव। हाँ तो अभी पापा बात कर रहे हैं ना, अभी रुक जाओ ना, देखने तो दो, देखने तो दो पापा को। देखो ये देखो, कहाँ गए? इधर आ जाओ बेटा, इधर आओ।
हाउ मच? ये हीटर है बेटा, हीटर है। हैं? क्या? नहीं वो भी हीटर है। सर्दियों में आ जाएगा ना, काम हीटर आ जाएगा, ये देखो। इधर अपना हाथ पकड़ो मम्मा, कुछ छेड़ना नहीं, बस आप देख लो, देखो